नमस्कार, मैं हूं अखिलेश पांडे और आप देख रहे हैं न्यूज़ भारत। खबर मध्य प्रदेश के रतलाम से है, जहां जिला पंचायत में साधारण बैठक का आयोजन किया गया, जिसमें जिला पंचायत उपाध्यक्ष ने अनुसूचित जनजाति विभाग के अधिकारी द्वारा ट्राइबल एरिया में अपनी मनमर्जी से काम करने पर नाराजगी जाहिर की। वहीं कृषि विभाग के अधिकारियों और खनिज विभाग के अधिकारियों पर भी अपनी नाराजगी जताई। दरअसल रतलाम जिला पंचायत उपाध्यक्ष केशु निनामा ने कहा कि रतलाम ट्राइबल एरिया में अधिकारी अपनी मनमर्जी से काम कर रहे हैं। अनुसूचित जनजाति विभाग के अधिकारी, कृषि अधिकारी यानी कि कृषि विभाग के अधिकारी और खनिज विभाग के अधिकारियों की वजह से लगातार ग्रामीण एरिया के लोगों को दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है, जिसके चलते बैठक का आयोजन किया गया। बैठक में जिला पंचायत सीईओ अमन वैष्णव, जिला पंचायत अध्यक्ष लालाबाई शंभूलाल, जिला पंचायत उपाध्यक्ष केशु निनामा सहित सभी